carbon and its compound. In this video, we shall be studying about soaps and detergents. Soaps are sodium or potassium salts of long chain carboxylic acids. This is the structure of soap. Structure of soap need to be understood properly so that you can understand the cleaning action of soap. In the structure of soap, the structure is basically studied in two parts. One part is the long hydrocarbon chain and the other part is the ionic part. And it is a short ionic part. In soap molecule, these two parts behave in a different way, which actually leads to the cleaning of dirt. The hydrocarbon chain part is oil soluble. It is oil loving and doesn't like water. So this part, we can say, it is hydrophobic, yani ki ye pani se darta hai. It moves away from water, but oil mein ye soluble hota hai. Now ionic part, which is the short ionic part, is water soluble, yani ki hydrophilic, water loving, and it doesn't like oil. Now this part of the soap, half of the part is hydrophobic and half the part is hydrophilic. जो part पानी को पसंद करता है वो oil को पसंद नहीं कर जा रहा है, जो oil को पसंद कर रहा है पानी को पसंद नहीं कर रहा है. So you need to understand this part so that you can clearly understand the cleaning action of soap. Structure of soap molecule. The structure of soap molecules consists of a long hydrocarbon tail at one end, which is hydrophobic in nature. The other end is the ionic part, which is hydrophilic in nature. So we can understand it with the help of a structure. So this part is hydrophilic, means water loving, or water is attracted towards the water. Whereas the hydrocarbon chain, the long hydrocarbon chain, is hydrophobic in nature, means water hating. It doesn't like water. It likes oil. Cleaning action of soap. When soap is at the surface of water, the ionic end of the soap orients itself towards the water and the hydrocarbon tail orients itself, align itself along the dirt. Thus, cluster of molecules are formed in which the hydrophobic tail are in the interior of the cluster and the ionic end are on the surface of the cluster. This formation is called as micelle. So here you can clearly see that these are the soap molecules and they form a cluster. एक गुच्छा सा बना लेते हैं और उस गुच्छे के सेंटर में डर्ट या ऑयल प्रेजेंट होता है. और जब ये क्लस्टर बनाते हैं तो उसका क्लस्टर बनाने का रीज़न ये है क्योंकि सोप का आधा हिस्सा पानी को पसंद करता है, आधा नहीं पसंद करता. तो ये जो इसमें नज़र आ रहा है आपको, जो रेड हेड वाला पोर्शन है वो आयनिक एंड है, वो पानी को पसंद करता है, इसलिए वो बाहर की तरफ को. और जो येलो वाला पोर्शन है दैट इज़ द हाइड्रोकार्बन टेल, जो कि पानी को नहीं पसंद करने की वजह से ऑयल की तरफ को मुड़ गया है. तो जब ये इस तरह का एक क्लस्टर बना लेते हैं इस तरह, तो ये अपने आप ही अपने आप को अरेंज कर लेते हैं. जैसे ही इस सोप को आप पानी में डालते हैं तो वो ऑटोमेटिकली इस तरह से अपने आप को एक क्लस्टर में चेंज कर लेता है. एंड दिस इज हाउ यू फॉर्म अ मिसेल. सो दिस स्ट्रक्चर इज गिवन इन योर बुक, द लेफ्ट हैंड साइड स्ट्रक्चर. And so this zigzag portion is the hydrocarbon end, which doesn't like water. So in the center you'll have the dirt or the oil,
एंड द राउंड पोर्शन विच इज शोन विद द आयनिक एंड. ये क्योंकि वाटर को पसंद करता है तो बाहर की तरफ को अपनी पोजीशन बना लेता है, सो दैट कि ये वाटर में मिसाइल जो है वो वाटर में ऑटोमेटिकली घुल सकता है, क्योंकि जो वाटर ना पसंद करने वाला वो हिस्सा है उसने तो अपने आप को अंदर की तरफ को छुपा लिया है. एंड दिस इज बिंग शोन विद द हेल्प ऑफ एनिमेशन ऑल्सो, सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड द फॉर्मेशन ऑफ मिसाइल बेटर. So this is a picture of missile so that you can understand it properly. This is the structure of one soap molecule. Soap molecules are basically actually sodium or potassium salts of higher fatty acids. Kyunki soaps usi se banti hain. So you can see that jo ye head wala part which is the ionic part, ye pura ka pura aisa cluster bana leta hai, puri puri ek ball जैसा स्ट्रक्चर बना लेता है. बाहर की तरफ को सिर्फ ये आयनिक वाला पार्ट ही नजर आ रहा होता है, ये हाइड्रोकार्बन वाली चेन तो अंदर की तरफ को छुप जाती है. इन दिस स्लाइड यू कैन सी दैट व्हेन वी ऐड सोप मॉलिक्यूल्स इन अ बीकर कंटेनिंग वाटर, दे ऑटोमेटिकली अलाइन देन सेल्फ, वो एक गुच्छा सा बना लेते हैं, जिससे कि जो आयनिक पार्ट है सोप का बाहर की तरफ को हो जाता है और जो हाइड्रोकार्बन वाली चेन होती है वो अंदर की तरफ को हो जाती है. और जब हम उसी में अपने कपड़े डालते हैं या हम हाथ धोते हैं जिस पे डर्ट लगा होता है या ग्रीस लगा होता है, तो यू कैन सी हाउ ये जो मिसाइल बनता है, ये जो क्लस्टर बनता है सोप मॉलिक्यूल्स का, उसके सेंटर में जो है वो डर्ट मॉलिक्यूल्स ट्रैप हो जाते हैं. और जब ये इस तरह से सेंटर में ट्रैप हो जाता है डर्ट, तो ये जो पूरा पूरा क्लस्टर बनता है, ऐसे बहुत ढेर सारे, ऐसा नहीं कि एक ही क्लस्टर बनता है सोप में, बहुत सारे क्लस्टर्स बनते हैं, तो हर एक के बीच में ऐसे थोड़ा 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 डर्ट ग्रीस ऐसे प्रेजेंट होता है. और फिर ये मिसेल्स जो होते हैं वो कपड़ों से सेपरेट आउट हो जाते हैं जब हम कपड़ों की रिंसिंग करते हैं, यानी कि कपड़ों को पानी में से निकालते हैं, उसको बार बार कपड़ों को हिलाते हैं, सो दैट कि उसके जो सारे मिसाइल्स बने हैं जिसके अंदर सारा डर्ट ट्रैप हुआ है वो पानी में बह जाए और कपड़ों पर साबुन या डर्ट ना रहे. ट्राई टू अंडरस्टैंड विद द हेल्प ऑफ एनिमेशन. दीज आर द सोप मॉलिक्यूल्स, हाइड्रोफोबिक एंड हाइड्रोफिलिक एंड. व्हेन वी पुट इट देम इन वाटर स्लोली एंड स्लोली दे अलाइन इन सच अ वे दे form a cluster of soap molecules, and in the center is the dirt present in that, and these are called as micelles. So I hope you could understand. Watch it once again. Two ends of the soap, hydrophobic, the hydrocarbon chain part, and the ionic part is hydrophilic. And as soon as you put these soap molecules in the water, they align themselves, they change their direction in the way, because half of the molecule likes water and half doesn't like it, so making a cluster like this. And this micelle formation actually helps in removing the dirt from cloths or removing the oil or the dirt from the skin. So the cleaning action remains the same whether we are washing our skin or we are washing the cloths, so it remains the same. And one more thing which you need to understand over here, that whether it is the cleaning action of soap or it is the cleaning action of detergent, micelle formation takes place in both the cases, and the cleaning action process also is the same in detergents and soap. Basically there is no difference between the cleaning action of soap and detergent. The only difference is that the chemical is different. The chemical is different, but making forming of cluster and half of the molecule is hydrophobic and half is hydrophilic, that part is the same in both the cases. So I hope you have understood with help of this animation that how cleaning action takes place. So half of the molecule doesn't like water and half likes it. That is the main key part which is actually helping out in cleaning the dirt and the oil from the skin and cloths. Soap in the form of a micelle
is able to clean, since the oily dirt will be collected in the center of the micelles stay in the solution as a colloid and will not come together to precipitate because of ionic repulsions. Now, when the water is agitated, the dirt suspended in the micelles is also easily rinsed away. तो जो मिसेल्स बनेंगे वो जो है वाटर में ही रहेंगे और एक मिसेल दूसरे मिसेल के साथ ज्वाइन नहीं करेगा. रीज़न, क्योंकि मिसेल्स का आउटर पार्ट आपने देखा था कि आयनिक एंड था. अब हर मिसेल का आउटर पार्ट आयनिक एंड है, तो आयन के बीच में एक रिपल्शन होगा सेम चार्जेस होने की वजह से. तो इसीलिए जब भी हम क्लॉथ्स में एजिटेशन करेंगे, जब उनको हिलाएंगे हिलाएंगे तो जो साबुन है वो इजीली उसमें से रिमूव हो जाएगा. एंड दैट प्रोसेस वी कॉल्ड एज रिंसिंग, कि कपड़ों को पानी में से खंगाल के उनको उनमें से हम साबुन निकाल होते हैं. व्हेन हार्ड वाटर इज ट्रीटेड विद सोप स्कम्स आर फॉर्म्ड. दिस इज कॉज्ड बाय द रिएक्शन ऑफ सोप विद कैल्शियम एंड मैग्नीशियम सॉल्ट्स विच कॉज द हार्डनेस ऑफ वाटर. So as I told you, that hardness of water is because of the presence of calcium and magnesium salts present in it. And due to this presence of calcium and magnesium salt, process of cleaning becomes difficult because soap keeps on reacting with these salts and forming scums and takes a long time to form leather. झाग बनाने में बहुत समय लग जाता है. बहुत सारा सोप तो इन सॉल्ट्स के साथ रिएक्ट करने में वेस्ट हो जाता है. तो यानी कि वहाँ क्लीनिंग प्रोसेस बड़ा डिफ़िकल्ट हो जाएगा. क्लीनिंग प्रोसेस में डिफ़िकल्ट क्यों हो जाएगा? क्योंकि आप सोप को रगड़ते जा रहे हो, कपड़े पे रगड़ते जा रहे हो, झाग ही नहीं बन रहा. जब तक झाग नहीं बनेगा क्लीन कैसे होगा? क्योंकि झाग बनना ही तो मीन्स मिसेल्स बन रहे हैं. मिसेल्स बनेंगे तभी तो उसमें से डर्ट निकलेगा. Now, how to check that water is hard or so? There is an activity that take water in two containers. At home, you can use two containers. In school, in lab, you can use two test tubes. So, take water from different sources. Add soap. Take water in equal quantity. Add soap also in equal quantity. And now shake. द बॉटल आफ्टर क्लोजिंग द लिड. ढक्कन बंद करके दोनों ही बॉटल्स को बड़े अच्छे से इक्वल टाइम के लिए हिलाओ, शेकिंग करो. यू विल ऑब्जर्व कि जिसमें सॉफ्ट वाटर है उसमें बहुत सारी झाग बनेगी. बबल्स आर, यू कैन सी दैट देयर लॉट ऑफ बबल्स ओवर हियर. हम लेदर वर्ड यूज करते हैं. लेदर चमड़ा मत समझना, लेदर में झाग. और जबकि हार्ड वाटर में, जबकि हमने सोप दोनों में क्वांटिटी बराबर ही डाला है, बट इसमें बहुत ही कम झाग बना है. क्यों? जब और वाटर कैसा हो गया? क्लाउडी सा. ठीक है, यहाँ पे वाटर क्लियर है तो क्लाउडी वाटर क्यों हो गया? क्योंकि बहुत सारा सोप तो जो है वो कैल्शियम और मैग्नीशियम के सॉल्ट्स के साथ रिएक्ट करके स्कम्स बना दिया ना, तो वो स्कम्स भी तो इसीलिए प्रेजेंट है. दैट इज मेकिंग द वाटर क्लाउडी. सो दिस इज एन ईजी एक्सपेरिमेंट टू फाइंड आउट विच वाटर इज हार्ड एंड विच वन इज सॉफ्ट. So you can also easily find out that water in your locality is soft or hard. Detergents are generally ammonium and sulfonate salts of long chains of carboxylic acid. But as I told you, कि detergents और soaps में सिर्फ chemically थोड़ा सा फर्क होता है, कि वहाँ पे soaps में they were sodium or potassium salts of long फैटी एसिड्स, यहाँ पर जबकि ये क्या है, दे आर अमोनियम और सल्फोनेट सॉल्ट्स ऑफ लॉन्ग चेन ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड्स. डिटर्जेंट्स डू नॉट फॉर्म स्कम विद हार्ड वाटर. अब ये सबसे बड़ा डिफरेंस सोप और डिटर्जेंट में यही है कि वो स्कम्स नहीं बनाते हार्ड वाटर के साथ. दिस इज बिकॉज द चार्ज एंड ऑफ दीज कंपाउंड्स डू नॉट फॉर्म इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेट्स विद कैल्शियम एंड मैग्नीशियम आयंस इन हार्ड वाटर. ऐसा क्यों है? क्योंकि ये जो केमिकल्स हैं
वो कैल्शियम और मैग्नीशियम से रिएक्ट करके, ऐसा नहीं है कि ये रिएक्ट नहीं करते, ये रिएक्ट तो करते हैं, बट ये रिएक्ट करके कोई इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेट्स नहीं बनाते, जबकि सोप में इनसॉल्युबल प्रेसिपिटेट्स बन रहे थे जिनको हम स्कम्स कह रहे थे। यानी कि जब स्कम्स आंखों से देखने में तो ऐसा लगता है जैसे फटी हुई सी दही सी होती है ना, वैसा लुक देती है। दस दे रिमेन इफेक्टिव इन हार्ड वाटर, इसीलिए डिटर्जेंट्स सॉफ्ट वाटर और हार्ड वाटर दोनों में ही अच्छा क्लीनिंग एक्शन देते हैं। जबकि आपने सोप में देखा था कि भाई हमने जब हार्ड वाटर और सॉफ्ट वाटर में लिया था तो सॉफ्ट वाटर में तो बहुत झाग था, लेकिन हार्ड वाटर वाली बॉटल में ज़्यादा झाग नहीं था। तो यानी कि वो झाग नहीं है ज़्यादा, तो यानी कि क्लीनिंग एक्शन भी अच्छा नहीं है। जबकि डिटर्जेंट्स में चाहे हार्ड वाटर हो चाहे सॉफ्ट वाटर हो, क्लीनिंग एक्शन दोनों में ही बहुत अच्छा होता है। और यही रीज़न है कि पीछे कुछ गुजरे सालों में डिटर्जेंट्स बड़ी क्विकली डोमेस्टिक लेवल पे फेमस हुए कि लेडीज़ उनको यूज़ करना प्रेफर करते हैं। सो हियर द स्ट्रक्चर ऑफ डिटर्जेंट्स इज ऑल्सो शोन हियर। नाउ डिफरेंसेस बिटवीन सोप्स एंड डिटर्जेंट्स। सोप्स आर सोडियम एंड पोटेशियम साल्ट्स ऑफ लॉन्ग चेन कार्बोक्सिलिक एसिड, वेयर एज डिटर्जेंट्स आर जनरली अमोनियम एंड सल्फोनेट सॉल्ट्स ऑफ लॉन्ग चेन्स ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड। सो दिस गिव्स यू द डेफिनेशन ऑफ सोप्स एंड डिटर्जेंट्स। सोप्स आर नॉट इफेक्टिव इन क्लीनिंग इन हार्ड वाटर, सोप्स हार्ड वाटर में अच्छी क्लीनिंग नहीं दे पाते हैं। डिटर्जेंट्स आर इफेक्टिव फॉर क्लीनिंग इन हार्ड एज वेल एज सॉफ्ट वाटर। डिटर्जेंट जो है वो क्लीनिंग उनकी दोनों में ही इक्वली अच्छी है, चाहे हार्ड वाटर हो चाहे सॉफ्ट वाटर। सोप्स आर बायोडिग्रेडेबल, यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स उनको डिकम्पोज कर पाते हैं। डिटर्जेंट्स आर नॉन बायोडिग्रेडेबल, डिटर्जेंट जो है वो उनको माइक्रो ऑर्गेनिजम्स डिकम्पोज नहीं कर पाते हैं। तो डिटर्जेंट्स का ये एक सबसे बड़ी कमी है। अदरवाइज डिटर्जेंट्स का जो क्लीनिंग एक्शन है वो सोप से बेटर इसलिए माना जाता है क्योंकि वो हार्ड और सॉफ्ट वाटर दोनों में ही बहुत अच्छा क्लीनिंग एक्शन देते हैं। तो इसीलिए अभी काफ़ी सारी इंडस्ट्रीज इस चीज़ पे वर्क कर रही हैं कि ऐसे डिटर्जेंट्स भी बनाए जाएं जो कि बायोडिग्रेडेबल हों, क्योंकि जब ये नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं तो ये वाटर में प्रेजेंट रहते हैं सदियों तक, बहुत लंबे समय तक, तो वो वाटर प्योरीफाई नहीं हो पाता, क्योंकि माइक्रो ऑर्गेनिज्म अगर किसी चीज़ को डिकम्पोज कर रहा है तो वो उसको प्योरीफाई कर रहा है चीज़ को। लेकिन अगर कोई चीज़ उस सोप तो डिकम्पोज हो गया, लेकिन डिटर्जेंट अगर पानी में ही पड़ा है तो पानी को माइक्रो ऑर्गेनिज्म प्योरीफाई कैसे करेंगे? सो दैट क्रिएट्स अ प्रॉब्लम, मीन्स इट क्रिएट्स वाटर पोल्यूशन। ऑर्गेनिक केमिस्ट्री इज द चाइल्ड ऑफ मेडिसिन एंड हाउ एवर फार इट मे गो ऑन इट्स वे विद इट्स मोस्ट इम्पॉर्टेंट अचीवमेंट्स, इट ऑलवेज रिटर्न्स टू इट्स पेरेंट्स।